इजी वे टू रीड इंग्लिश, यानी इंग्लिश को पढ़ने का बहुत ही आसान तरीका। ये नाम है उस वीडियोस की सीरीज़ का जो मैंने शुरू की हुई है ऐसे तमाम स्टूडेंट्स के लिए या बिगनर्स के लिए जिन्होंने अभी अभी इंग्लिश सीखना शुरू की है और जिनका सबसे बड़ा मसला है कि वो इंग्लिश को पढ़ ही नहीं सकते, इंग्लिश को रीड नहीं कर पाते, चाहे वो पैराग्राफ हो या सिंगल वर्ड हो। तो उनके लिए ये सीरीज़ शुरू की हुई है, इसको ज़रूर देखिए। आज की वीडियो में हम ये सीखेंगे कि इंग्लिश का लेटर एल उर्दू के किस हर्फ की साउंड यानी आवाज़ देता है। हम अगर इंग्लिश का लेटर एल लिखें तो इसकी साउंड उर्दू के किस हर्फ से मिलती जुलती है। लेकिन इससे पहले मेरी आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने इससे पहले वाली वीडियोस नहीं देखी तो ज़रूर देख लीजिएगा। इससे पहले वाली वीडियोस कौन सी हैं? ए से लेकर के तक। इंग्लिश रीडिंग के लिए पहले वाली वीडियोस बहुत ही मददगार हैं। लेट्स स्टार्ट अवर वीडियो। आज का हमारा लेटर है लेटर एल। हम सबसे पहले ये देखेंगे कि एल अगर किसी इंग्लिश वर्ड के स्टार्ट में आ जाए, शुरू में आ जाए, यानी कोई इंग्लिश का वर्ड शुरू ही एल से हो रहा हो, तो ये उर्दू के हर्फ लाम की आवाज़ देता है, उसकी साउंड देता है, यानी ल ल ल। जैसे इकबाल, ठीक है, जैसे लौटना, लौट। तो एल जो है या लाम जो है वो साउंड देता है ल ल। एग्जाम्पल देखें, लिप, लॉन्ग, लैप, लेग, लंग्स, लेट, लाइव, लॉट, लो, लेडी, लव, लाइट, लेजी, लीव, लेंस। इन तमाम एग्जाम्पल्स में इंग्लिश का लेटर एल बिल्कुल स्टार्ट में आ रहा है और साउंड दे रहा है ल ल, यानी उर्दू का हर्फ लाम जिस तरह साउंड देता है। अब हम ये देखते हैं कि अगर एल किसी वर्ड के दरमियान में आ जाए, मिडिल में कहीं भी आ जाए, तो ये क्या करता है? ये उर्दू के हर्फ लाम की साउंड देता है, यानी वही साउंड देता है जो स्टार्ट में थी, ल ल ल। एग्जाम्पल देखें, टोल्ड, गल्फ, वाइल्ड, स्लो, गोल्ड, ब्लू, प्लान, क्ले, ओनली, ऑल्सो, प्लेट, स्लीप। इन तमाम एग्जाम्पल में इंग्लिश का लेटर एल आ रहा है मिडल में कहीं भी और साउंड दे रहा है ल की। अब हमने ये देखना है कि अगर इंग्लिश का लेटर एल किसी इंग्लिश के वर्ड के एंड पे चला जाए, आखिर में चला जाए, यानी वो वर्ड एंड हो रहा हो एल से, तो फिर भी ये उर्दू के हर्फ लाम की साउंड देता है, ल ल ल। एग्जाम्पल, कैमल, ऑयल, स्टील, आइडल, वूल, मेल, फाउल, डायल, सील, बाउल, गर्ल, फील। इन तमाम एग्जाम्पल में इंग्लिश का वर्ड एंड हो रहा है एल से। यस, एग्जैक्टली। और इसकी साउंड वही है जो कि स्टार्ट की थी, मिडल की थी और अब एंड में भी वही साउंड है, यानी ल ल। कंक्लूजन इस वीडियो का ये निकला, यानी नतीजा क्या निकला कि एल किसी भी वर्ड के शुरू में आ जाए, स्टार्ट में आए या दरमियान में आए या एंड पे चला जाए, एनीवेयर किसी जगह भी आ जाए, एल किसी इंग्लिश वर्ड के किसी भी जगह में आए, तो ये हमेशा उर्दू के हर्फ लाम की साउंड देता है, यानी आवाज़ देता है। यानी जिस तरह लाम आवाज़ देता है, जैसे मैंने कहा लेकिन, तो शुरू हो रहा है ल ल, लेकिन। Part 13 is given in the next video and link is given in the description. Thanks a lot for watching my video.